हेलो स्टूडेंट्स, माय नेम इज तरुण सचदेवा। आई डिड माय एमटेक फ्रॉम आईआईटी गुवाहाटी इन मशीन डिजाइन। करंटली आई एम वर्किंग एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर इन एमबीएम इंजीनियरिंग कॉलेज जोधपुर इन द डिपार्टमेंट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग। आई हैव मोर देन 3 ईयर ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंस। एज यू आर ऑल अवेयर दैट वी टेक यू फैकल्टीज हैव स्टार्टेड गेट कोचिंग क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट। Moreover that, we have also started teaching the first year BE courses, from which I will be taking a course on basic element of mechanical engineering. This is my first lecture. Before starting my video, I request you to follow us on our YouTube channel and Facebook and Twitter. We have tried to maintain the syllabus or content of this course in such a way that it will address the syllabus of a different university under the same name or same subject. Okay, so we have just divided this course into 4 parts. One is thermal, which will be dealing with thermodynamics concepts and its laws. And second is IC engine. This will be dealing with the working of IC engine, petrol engine, diesel engine, and etc. The third one is manufacturing and production. This will be dealing with the different process of manufacturing, like forging, casting, welding, and etc. Okay. The last one is material science. This will be dealing with the properties of the material, like steel, cast iron, and iron carbon diagram. From these 4 parts, I will be dealing with the thermal part. So let's start with the thermodynamics. Okay, so before starting the thermodynamics, we must know the meaning of thermodynamics. This thermodynamics is the combination of 2 words. One is thermi and the other one is dynamics. Thermi means heat and the dynamics mean the motion or path. So if we'll combine these 2 words, it comes out to be like the heat in motion. Okay, understand? थर्मोडायनेमिक्स का मीनिंग क्या हुआ कि थर्मी एंड डायनेमिक्स, मतलब हीट का मोशन में जो हम स्टडी करेंगे या जो हीट मोशन में है उसको मिला के थर्मोडायनेमिक्स का शब्द बनता है ना, थर्मोडायनेमिक्स बनता। नाउ इफ वी नीड टू अंडरस्टैंड थर्मोडायनेमिक्स, लेट अस अंडरस्टैंड द डेफिनेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स इज वॉट इट इज बेसिकली द ब्रांच ऑफ साइंस विच डील विद द स्टडी ऑफ energy interaction, okay, to and fro the system and the effect of change of energy interaction with the change of system properties. Okay, if I'll elaborate this definition, this means that thermodynamics mein hum jo padhenge wo basically deal karega ki study of energy interaction, yani ki system se kitni energy transfer ho rahi hai, ya to system ke andar ya system से बाहर उसकी सराउंडिंग में, और उसकी एनर्जी इंटरेक्शन में क्या इफेक्ट आएगा अगर हम उसकी सिस्टम की प्रॉपर्टीज को चेंज करें या हम उसकी सिस्टम की प्रॉपर्टीज में अल्टरेशन करें तो क्या चेंजेस आएंगे एनर्जी इंटरेक्शन में, ये सब हम थर्मोडायनामिक्स में पढ़ते हैं। अंडरस्टैंड? अगर मैं इसको अदर वे अराउंड में बात करूं, इफ आई टॉक अबाउट लाइक इन अदर वे ऑफ दिस, दैट थर्मोडायनामिक्स पढ़ने के बाद we can do the study or analysis of energy interaction. Understand? हम इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि अगर हमने thermodynamics को समझ लिया, now we are capable of doing that. We can analyze our system and its energy interaction and also the effect of system property on the energy interaction. Understand? So it is very important to understand what is the meaning of thermodynamics. और ये हमें कहां पर हेल्प करेगी, किस इंजीनियरिंग एप्लीकेशन में हेल्प करेगी। ओके, अब इस थर्मोडायनेमिक्स की डेफिनेशन के अंदर और इस थर्मोडायनेमिक्स को और समझने के लिए हम इसके जो कीवर्ड्स हैं, जो इसके अंदर कीवर्ड्स हैं उसको समझना जरूरी है, जिसमें कि एक कीवर्ड आता है एनर्जी, ओके, एक कीवर्ड आता है सिस्टम एंड इट्स प्रॉपर्टी, सिस्टम प्रॉपर्टीज। ओके, सो अगर मैं, वी विल अंडरस्टैंड वन बाय वन ऑफ दीज वर्ड्स, what is the meaning or what is the understanding of these words. Okay, so first of all we'll take energy.
energy from the previous knowledge, we can understand that, we know that the energy is what? It is the ability to cause changes. Yes, to cause change means हमें कोई भी किसी भी सिस्टम या किसी के भी की स्टेट में या कहीं पर भी चेंजेस अगर लाने हैं तो हमें एनर्जी की जरूरत पड़ती है ना। और एनर्जी हमें दो फॉर्म में हो सकती है, या तो हीट के या वर्क के, है ना। अगर एक एग्जांपल मैं यहाँ पर लूँ तो यहाँ पर अगर एक ब्लॉक है ना, ये ब्लॉक कहाँ रखा है? पॉइंट वन पे रखा है। ओके, नाउ आई वॉन्ट टू डिस्प्लेस दिस ब्लॉक फ्रॉम पॉइंट वन टू पॉइंट टू, अंडरस्टैंड? तो मुझे क्या करना होगा? व्हाट आई हैव टू डू, लाइक आई हैव टू पुश इट विद द फोर्स ऑफ एफ टू डिस्प्लेस दिस बाय एक्स अमाउंट ऑफ डिस्टेंस, यस और नो? सो व्हाट आई एम डूइंग, आई एम स्पेंडिंग माय एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ वर्क, यस और नो? देयर इज फोर्स, देयर इज डिस्प्लेसमेंट, सो देयर इज, देयर मस्ट बी अ वर्क, है ना। तो हमने एनर्जी को का यूटिलाइज करके इन द फॉर्म ऑफ वर्क हमने इस ब्लॉक के कोऑर्डिनेट में और इस ब्लॉक के को डिस्प्लेस किया, है ना, फ्रॉम स्टेट वन टू स्टेट टू। सो वी कॉज द चेंज बिटवीन द पोजीशन चेंज ऑफ दिस ब्लॉक, है ना। हमने क्या किया, इसकी पोजीशन को चेंज किया फ्रॉम स्टेट वन टू स्टेट टू, सो दैट इज कॉल्ड एनर्जी। ओके, एनर्जी इज एबिलिटी टू कॉज चेंज, लाइक द एग्जाम्पल position change of this block, understand? Now we'll understand other words like system. If we need to understand thermodynamics, if we want to understand thermodynamics further, we first have to clear about what is system. Okay, system hota kya hai, ye hame samajhna bahut jyada zaruri hai. Okay, system ko hum ek aur word se bhi bolte hain, which is control volume. Okay, so control volume is what, or system is what? It is anything, any quantity of matter or a region in space which is chosen for study. Understand? It is very important. हम जिस पर भी study करें, हम जिस पर भी study करना चाहते हैं, उसको ही हम क्या कहते हैं? System कहते हैं. Okay? Understand? Like अगर मैं इसको एक, ये एक potato है. Okay? मैं एक example लेता हूँ. Like this is a potato. और मैंने इसको बेक किया, इसको हीट किया, मैं ये जानना चाहता हूं कि इसका टेम्परेचर कितना हो गया आफ्टर हीटिंग इट ऑफ लाइक 10 सेकेंड। ओके, 10 सेकेंड के बाद इसका टेम्परेचर कितना हो गया, मैं ये जानना चाहता हूं ना। आई वांट टू नो द टेम्परेचर ऑफ दिस। ओके, सो मुझे क्या किसके बारे में जानना है? मुझे पोटैटो के बारे में जानना है। तो मेरा सिस्टम क्या है? मेरा सिस्टम इज, दिस इज माय सिस्टम, अंडरस्टैंड? क्योंकि मुझे क्या, और इसके अलावा जो भी कुछ है, दैट इज टर्म्ड आउट टू बी सराउंडिंग द आउटसाइड ऑफ द सिस्टम, एवरीथिंग आउटसाइड टू द सिस्टम इज टर्म्ड आउट टू बी सराउंडिंग, एंड दिस दैट द रियल और इमेजिनरी लाइन, द रियल और इमेजिनरी लाइन दैट सेपरेट सिस्टम टू द सराउंडिंग इज नोन एज बाउंड्री। अच्छा, मैंने इसको रियल और इमेजिनरी क्यों कहा, इसको हम बाद में आगे स्लाइड्स में समझेंगे, ठीक है। अभी के लिए ये समझिए कि ये जो बाउंड्री है ब्लैक कलर की, इस बाउंड्री को मैं क्या बोल सकता हूँ, ये पोटैटो है, पोटैटो की जो स्किन है, उस स्किन से जस्ट टच होते हुए अगर मैं एक लाइन खींच दूं, जो कि ये ब्लैक कलर की लाइन है, तो ये लाइन क्या कर रही है, ये सराउंडिंग को सिस्टम से डिफरेंशिएट कर रही है, तो इसको मैं क्या कहूंगा, इसको बाउंड्री कहूंगा, अंडरस्टैंड? Now it is clear what is system. System is something which can be a matter, which can be a region in space, है ना? कोई भी region in space हो सकता है। Suppose करो ये एक region है, जहाँ पे कुछ air है और यहाँ पे और भी air है, लेकिन मैं इसी region of space, इसी space में इस quantity of air का temperature जानना चाहता हूं, तो मेरा सिस्टम क्या होगा, मेरा सिस्टम ये एयर होगी, और ये जो बाउंड्री इसके सराउंडिंग से इसको डिफरेंशिएट करेगी, दैट विल टर्म्ड आउट टू बी बाउंड्री। क्लियर है? नाउ सिस्टम इज फर्दर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स। ओके, वन इज क्लोज सिस्टम एंड द अदर वन इज ओपन सिस्टम, अंडरस्टैंड? नाउ वी विल अंडरस्टैंड द टाइप्स ऑफ दिस सिस्टम। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल अंडरस्टैंड व्हाट इज क्लोज सिस्टम। ओके, क्लोज सिस्टम, और इसको बोलते हैं कंट्रोल मास। ओके,
सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि इसकी डेफिनेशन क्या है ना। दिस सिस्टम द क्लोज सिस्टम और कोई भी सिस्टम जिसमें सिर्फ हीट का ट्रांसफर हो और हीट उसकी बाउंड्री को क्रॉस करे, ऐसे सिस्टम को हम क्या कहेंगे, क्लोज सिस्टम कहेंगे। ठीक है, उसमें क्या हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ हीट ट्रांसफर हो रही है, देयर इज नो मास ट्रांसफर, है ना, कोई भी मास बाउंड्री को क्रॉस नहीं कर रहा है, दैट सिस्टम इज टर्म्ड एज टू बी क्लोज सिस्टम। अच्छा, इसके लिए मैंने एक एग्जांपल लिया, इस फिगर को देखिए, इसमें एक पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है, ये क्या है, दिस इज सिलेंडर, ओके, एंड दिस इज पिस्टन जो कि फ्री टू मूव है, ओके। सो मैंने क्या किया, इसके अंदर गैस ली कुछ क्वांटिटी में और मैंने इसको हीट करना शुरू किया, है ना। हीट करने की वजह से इसका टेम्परेचर और प्रेशर क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, यस और नो, ये तो कॉमन अंडरस्टैंडिंग है हमारी, है ना, टेम्परेचर और प्रेशर इंक्रीज करेगा, जिसकी वजह से, क्योंकि ये जो पिस्टन है, ये जो पिस्टन है फ्री टू मूव है, तो ये इस पोजीशन से किसी पोजीशन पे मूव करेगी, सपोज ये यहां पे मूव कर गई, है ना, जब ये यहां पे मूव कर गई फ्रॉम वन स्टेट वन पॉइंट टू सेकेंड पॉइंट, है ना, After some time, after heating for some time, ये यहाँ पे move कर गई। मैं अब क्या चाहता हूँ, मैं ये जानना चाहता हूँ, what is the amount of heat input? ठीक है, मैं यहाँ पे जानना चाहता हूँ कि कितनी heat input की गई। Okay, so अभी calculation में नहीं जाते, अभी तो हमें system को समझना है, तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि gas को कितनी heat input दी गई after The पोजिशन चेंज ऑफ पिस्टन फ्रॉम वन टू टू, है ना। तो मुझे क्या जानना है, मुझे किसके बारे में जानना है, मुझे जानना है गैस के बारे में, है ना, गैस के अंदर कितनी हीट इनपुट हुई, तो मेरा सिस्टम क्या होगा, गैस होगी, यस और नो, मेरी सिस्टम क्या होगा, गैस होगी। अब आप ये देख सकते हैं कि ये जो गैस है ना, तो मैं इसको एक क्लोज बाउंड्री बना लेता हूं, तो ये जो वॉल है सिलेंडर की, इसके जस्ट क्लोज में मैंने एक बाउंड्री क्रिएट की जो कि सेपरेट करेगा इसकी सराउंडिंग से, लाइक दिस, ठीक है। नाउ दिस ये तो सिलेंडर की वॉल्स हो गई, ये किसकी वॉल हुई, ये पिस्टन की वॉल हुई, ये सिलेंडर की वॉल तो फिक्स्ड है ना, तो ये बाउंड्री क्या होगी, फिक्स्ड होगी, यस और नो, सो दिस इज फिक्स्ड, बट दिस पिस्टन इज फ्री टू मूव, सो ये जो बाउंड्री है, ये बाउंड्री रहेगी तो ऐसे ही, लेकिन ये क्या है, ये मूविंग बाउंड्री है, तो ये जो कॉन्सेप्ट है कि इट कैन बी ऑल्सो मूविंग और फिक्स्ड, बाउंड्री कैन बी मूविंग और फिक्स्ड, ये समझ आया कि मूविंग कैसे हो सकती है और फिक्स कैसे हो सकती है, क्योंकि मुझे गैस को इसी बाउंड्री के अंदर रखना है ना, क्योंकि ये मेरा सिस्टम है। नाउ वी नो कि इसकी जो बाउंड्रीज है, इसको गैस क्या क्या क्रॉस कर रही है, क्या गैस इसमें से निकल रही है, नो, है ना, ओनली हीट इज ट्रांसफरिंग इनटू द सिस्टम, है ना, मेरी गैस जो सिस्टम है ना, मेरा गैस सिस्टम है, तो सिस्टम के अंदर मेरी हीट जो है वो इनपुट हो रही है, अगर मेरी हीट इनपुट हो रही है तो हीट इज क्रॉसिंग द बाउंड्री ऑफ द सिस्टम, बट देयर इज नो मास, मास ट्रांसफर नहीं है, अगर मास ट्रांसफर नहीं है तो ऐसे सिस्टम को क्या बोलेंगे, क्लोज सिस्टम बोलेंगे, क्लियर है, ओके। नाउ द नेक्स्ट वन इज ओपन सिस्टम। ओपन सिस्टम क्या होगा, ओपन सिस्टम इज अ सिस्टम इन विच बोथ मास एंड एनर्जी कैन क्रॉस द बाउंड्री ऑफ द कंट्रोल वॉल्यूम, इट इज ऑल्सो नोन एज कंट्रोल वॉल्यूम, क्लियर है, इट इज ऑल्सो नोन एज कंट्रोल वॉल्यूम। सो ओपन सिस्टम इज वॉट, इट इज अ सिस्टम इन विच मास और एनर्जी, मास एंड एनर्जी बोथ कैन क्रॉस द बाउंड्री ऑफ द सिस्टम, सच सिस्टम नोन एज ओपन सिस्टम, और इसको हम कंट्रोल वॉल्यूम भी बोलते हैं, ठीक है। मोस्ट ऑफ द डिवाइसेस लाइक टर्बाइन, योर कार रेडिएटर, योर कंप्रेसर, है ना, ये सब क्या है, ये एग्जांपल है आपके ओपन सिस्टम के। जैसे कि देखो, यहां पे एक मैं नोजल लिया, है ना, ये एक नोजल है, इसमें से वाटर फ्लो कर रहा है, ओके, वाटर की इनपुट पे कुछ एनर्जी होगा और वाटर के आउटपुट पे कुछ एनर्जी होगा, है ना, सो
the walls, है ना, this is a imaginary wall which I have created, है ना, so this is imaginary boundary, है ना, ये क्या है, imaginary boundary है, और ये जो है, ये क्या है, this is the valve of the nozzle, मैंने जो उसकी वाल है ना, जो उसकी दीवार है, जो नोजल की सरफेस है, जस्ट उसको टच होते हुए अगर मैं एक लाइन ले लूं, या फिर मैं उस नोजल की सरफेस को ही एक अपनी बाउंड्री मान लूं, तो ये बाउंड्री क्या कहलाएगी, रियल बाउंड्री कहलाएगी, और यहां पर कोई सरफेस नहीं है, है ना, इनपुट पे कोई सरफेस नहीं है, ऐसी आउटपुट पे कोई सरफेस नहीं है, ओपन है दोनों साइड से, तो मैंने एक इमेजिनरी लाइन खींच ली जो कि मुझे क्या कहलाएगी, मेरी इमेजिनरी बाउंड्री, क्लियर है। सो नाउ दिस वॉटर has a mass which is crossing the boundary of the system in input and also in output. So such system is known as open system. Understand? One more system is there which is isolated system. Okay? Isolated system क्या होता है? Isolated system होता है जिसमें ना तो mass and ना ही heat दोनों ही क्रॉस नहीं कर सकते, कैन नॉट क्रॉस द बाउंड्री ऑफ द सिस्टम, सच सिस्टम इज नोन एज आइसोलेटेड सिस्टम। ओके, ऐसा सिस्टम जिसमें ना तो हीट ट्रांसफर हो ना ही मास ट्रांसफर हो, ऐसे सिस्टम को हम क्या कहते हैं, आइसोलेटेड सिस्टम कहते हैं। ठीक है, इसका एक एग्जांपल है हमारा बहुत अच्छा यूनिवर्स, है ना, यूनिवर्स में क्या है कि आप यूनिवर्स को अगर एक सिस्टम लो, है ना, तो उसमें से ना तो मास ट्रांसफर हो रहा है ना हीट ट्रांसफर हो रही है। और इसका अगर एक और एग्जांपल आप समझना चाहते हो बहुत अच्छे से, तो आप सपोज एक सपोज करो आपका जो आप वाटर बॉटल यूज करते हो, है ना, आप वाटर बॉटल्स यूज करते हो, वाटर बॉटल में आपके आजकल कैसा आता है, आइसोलेटेड वाटर, सॉरी ये इंसुलेटेड वाटर बॉटल आती है, है ना, इसमें पानी बहुत देर तक ठंडा रहता है ना, या फिर गर्म भी रहता है, तो ऐसी बॉटल है ना, इसमें ना तो मास ट्रांसफर हो रहा है, पानी इसी के अंदर है या चाय इसी के अंदर है, ना तो मास का ट्रांसफर हो रहा है ना, और ना ही आपकी हीट का ट्रांसफर हो रहा है। If I'll take कि बहुत negligible amount, बहुत large duration के लिए ना देखूं, अगर मैं एक घंटे के लिए इसको analysis करूं, तो एक घंटे के लिए इसमें negligible amount of temperature का drop या increase आया होगा, तो मैं कह सकता हूं कि इसमें जो जो heat है, that is also not crossing the walls of this bottle, है ना? So this is also an example of isolated system. Clear है? नेक्स्ट हमारा आता है प्रॉपर्टीज ऑफ द सिस्टम। व्हाट इज द प्रॉपर्टीज ऑफ द सिस्टम, प्रॉपर्टीज क्या होती है? अच्छा देखिए, ये एक बहुत साधारण लैंग्वेज में हम जनरली यूज करते हैं, किसी की भी प्रॉपर्टी जो होती है वो क्या होती है, क्या करती है, वो उसके करेक्टर के बारे में बताती है ना। जैसे कोई अच्छा डांसर है तो वो क्या है, उसकी प्रॉपर्टी है दैट ही इज अ गुड डांसर, समवन इज अ गुड गुड सिंगर, है ना, वो बहुत अच्छा गाता है ना, so, वो उसकी प्रॉपर्टी है, क्या उसके करेक्टर के बारे में बता रही है। ऐसी अगर मैं फ्लूड में या फिर मेटल्स में प्रॉपर्टी की बात करूं तो वो क्या करेगी, उसकी उसकी प्रॉपर्टी उसके करेक्टर के बारे में बताएगी। जैसे अगर मैं कहता हूं कि किसी मेटल की थर्मल कंडक्टिविटी बहुत अच्छी है ना, जैसे कॉपर की थर्मल कंडक्टिविटी बहुत अच्छी है, अगर कॉपर की थर्मल कंडक्टिविटी अच्छी है, इट मीन्स दैट ही इज अ गुड कंडक्टर, ये सुनो, वो उसके करेक्टर के बारे में बता रही है। उसके बेसिस पे, उसकी थर्मल कंडक्टिविटी की बेसिस पे मैं ये देख सकता हूँ कि मुझे उसको कहाँ पर यूज करना है ना, कितनी अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और हीट कैन बी ट्रांसफर, है ना, दैट अगर वो थर्मल कंडक्टिविटी है या फिर इलेक्ट्रिक थर्मल कंडक्टिविटी है। ओके, नाउ अगर मैं फ्लूड्स में बात करूं, जैसे प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम, दीज आर ऑल्सो द प्रॉपर्टीज ऑफ द सिस्टम, और हमारा सिस्टम क्या हुआ, वाटर और एयर, है ना। सो अगर मैं एक एग्जांपल लूं दैट आई हैव अ वाटर, अ ग्लास ऑफ वाटर व्हिच इज एट 100 डिग्री सेल्सियस, सो एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो आपको क्या पता चलेगा उससे कि वो बॉइलिंग वाटर है, यस और नो। सो और अगर मैं ये एक और एग्जांपल लूं कि मुझे वाटर को बॉइल करना है ना, तो मुझे वाटर को बॉइल करना है, आई नो
at atmospheric pressure, I have to change the temperature of the वॉटर टू 100 डिग्री सेल्सियस. ये सुनो, मुझे एटमोस्फेरिक प्रेशर पे उस वाटर का टेम्परेचर जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस तक लाना होगा, यानी कि मुझे हीट देनी पड़ेगी. कब तक? जब तक टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस ना हो जाए, है ना. सो इसका मतलब क्या है, प्रॉपर्टीज क्या करती हैं? प्रॉपर्टीज हमें बताती हैं कि हाउ मच अमाउंट ऑफ हीट हैज टू बी गिवन, ओके, हाउ मच अमाउंट ऑफ वर्क हैज टू बी डन, है ना. सो और उसके करेक्टर के बारे में बताती हैं. So that is why properties are very important in terms of finding out the character of the system. Clear है? ये चीज clear है? Further properties are divided into two parts. One is intensive property and the other is extensive property. Okay. Now what is intensive? Intensive means the properties, those properties which are independent of mass, है ना, उसके mass के depend नहीं करती, ऐसी properties को intensive बोलते हैं. और जो दूसरी बची extensive property, that depends on mass, जो properties depend करती हैं mass पर, वो क्या कहलाई? extensive properties कहलाई, है ना. So इसको अगर याद रखना है तो इसकी एक छोटी सी trick है, IN से क्या हुआ? intensive, और IN से ही क्या हुआ? independent. ओके, सो इंटेंसिव इंडिपेंडेंट, और जो बचा एक्सटेंसिव दैट इज डिपेंडेंट. वेरी इजी. नाउ वी विल अंडरस्टैंड व्हाट इज इंटेंसिव और व्हाट इज एक्सटेंसिव. अच्छा, इसके लिए एक मैंने बहुत छोटा सा एग्जांपल लिया है, बहुत छोटा सा तरीका है कि मुझे कैसे समझना है प्रॉपर्टीज को, कौन सी प्रॉपर्टीज इंटेंसिव है, कौन सी एक्सटेंसिव है. ओके, सो लेट अस टेक एन एग्जांपल दैट एक कोई भी प्रॉपर्टी हो, कोई किसी भी मेटल की या किसी भी फ्लूड की प्रॉपर्टी हो, आप उसको लो, है ना, और इमेजिन करो कि आप उसको हाफ में डिवाइड कर देते हैं, है ना. दिस इज सपोज दिस इज अ ब्लॉक, मैंने इसको क्या किया, हाफ में डिवाइड कर दिया. ओके, नाउ इफ आई हैव डिवाइडेड दिस ब्लॉक इनटू हाफ, कौन सी प्रॉपर्टीज इफेक्ट होंगी इसको डिवाइड कर देने से, वो कहलाएंगी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, और जो इफेक्टेड नहीं होंगी, सेम रहेंगी, वो कहलाएंगी इंटेंसिव प्रॉपर्टी. अब समझो, जैसे ही मैंने इसको डिवाइड किया तो इसका मास आधा हो जाना चाहिए, यस और नो? सो मास क्या हुआ? एक्सटेंसिव. सिमिलरली वॉल्यूम भी इसका आधा हो जाना चाहिए, इट इज ऑल्सो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी. नाउ द टेम्परेचर, अगर इसका कुछ टेम्परेचर टी था पहले, तो इसको हाफ कर देने के बाद क्या टेम्परेचर बदलेगा? नहीं, इट विल नॉट चेंज. ओके, क्योंकि टेम्परेचर तो थ्रू आउट दी ईच एंड एवरी पॉइंट क्या है? टी है. सो हाफ भी कर दोगे तो उस पर कोई इफेक्ट नहीं आएगा. सो टेम्परेचर इज अ इंटेंसिव, सिमिलरली प्रेशर इज अ इंटेंसिव. अच्छा, एक डेंसिटी आता है. डेंसिटी इज वॉट? इट इज मास पर यूनिट वॉल्यूम. ओके, सो क्या ये इंटेंसिव है या एक्सटेंसिव है? अच्छा देखो, हमें एक चीज समझ आती है, डेंसिटी की यूनिट क्या होती है? ग्राम पर मीटर क्यूब. यस और नो? है ना, ये इसकी यूनिट हुई. अब हमें पता है कि इसमें ग्राम आ रहा है, और मैं कह रहा हूं कि दोज प्रॉपर्टी विच आर इंडिपेंडेंट ऑफ मास दैट इज टर्म्ड एज इंटेंसिव. पर इसमें तो मास है तो इसको एक्सटेंसिव होना चाहिए. लेकिन समझिए, इसमें मास है, जैसे ही मैंने इसको हाफ किया तो इसका मास हाफ हो गया, जैसे इसको हाफ किया तो इसकी वॉल्यूम भी हाफ हो गया, तो डेंसिटी तो सेम रहना चाहिए. यस और नो? दैट इज वाई दिस इज व्हाट, दिस इज इंटेंसिव प्रॉपर्टी. क्लियर है? दिस प्रॉपर्टी इज अ इंटेंसिव प्रॉपर्टी. इसी तरीके से, अच्छा एक और एग्जांपल लेते हैं, वेलोसिटी को लेते हैं. वेलोसिटी, लेट अस टेक एन एग्जांपल ऑफ वेलोसिटी. सपोज करो एक आपके पास ये एक कोई पीस ऑफ आपका एक पत्थर है, ठीक है, इसको सिंपल सा ले लेते हैं कि एक पत्थर है, मैंने इसको वी वेलोसिटी से फेंका. क्लियर है? जैसे इसको मैंने वी वेलोसिटी से फेंका, तो क्या इसको अगर ये हाफ हो जाता, या फिर इसके इस पार्ट की बात करूं, तो क्या ये अलग वेलोसिटी से जा रहा होगा? नो ना. So this is also be going with the velocity of v. So velocity is also a what? It is also a intensive. क्योंकि ये मास पे नहीं डिपेंड कर रहा ना, पूरे ब्लॉक की और उसके छोटे से पार्ट की भी वेलोसिटी कितनी होगी? v होगी. तो ये इंटेंसिव हुआ. लेकिन अगर मैं वहीं पर काइनेटिक एनर्जी की बात करूं, सो काइनेटिक एनर्जी इज वॉट, अगर मैं इस छोटे से इस ब्लॉक को फेंकू, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? हाफ m v square.
और अगर मैं इसको हाफ कर दूं तो इसकी काइनेटिक एनर्जी का क्या होगा, 1/2 मास भी आधा हो जाएगा, 2v² है ना। तो काइनेटिक एनर्जी क्या हुई, एनर्जी इज एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। क्लियर है? ओके, सो लाइक दिस वी कैन फाइंड आउट विच प्रॉपर्टी इज एक्सटेंसिव, विच प्रॉपर्टी इज इंटेंसिव। क्लियर है? यही सब, ये पूरा एक्सप्लेनेशन यहां पे लिखा है जो मैंने यहां पे आपको एक्सप्लेन किया। ओके, नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट इज स्पेसिफिक प्रॉपर्टी, देर इज सम स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज। ठीक है, थर्मोडायनेमिक्स में हम रेगुलरली बात करते हैं स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज के बारे में। ओके, स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती क्या है बेसिकली, पहले तो इसको समझो, है ना। स्पेसिफिक प्रॉपर्टी, स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती क्या है, कोई भी प्रॉपर्टी, जैसे कि स्पेसिफिक वॉल्यूम की बात करूं, वॉल्यूम, दिस स्पेसिफिक वॉल्यूम इज व्हाट, वॉल्यूम ऑफ योर सिस्टम, या ये हो सकता है ब्लॉक, है ना, कोई भी आयरन का पीस, या फिर वाटर, और या फिर एयर, है ना, उसका वॉल्यूम डिवाइड बाय मास। सो जो भी प्रॉपर्टीज स्पेसिफिक होती हैं वो क्या होती हैं, पर यूनिट मास, है ना। जैसी वो पर यूनिट मास हुई तो उसमें से मास को हमने क्या कर दिया, यूनिट कर दिया। तो मास को यूनिट करते ही क्या है, वन से किसी को भी मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, सेम ही आएगा ना। सो वो मास के क्या हो गई, इंडिपेंडेंट हो गई। तो मास के इंडिपेंडेंट प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, मास के इंडिपेंडेंट प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, इंटेंसिव प्रॉपर्टीज। सो जितनी भी स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज हैं वो क्या होती हैं, इंटेंसिव प्रॉपर्टीज, या फिर उसको हम नाम देते हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी पर यूनिट मास। दोनों एक ही बात है ना, दोनों का मतलब एक ही है। जैसी मास से डिवाइड कर दिया, यानी कि उसमें से मास को हटा दिया, है ना। तो जैसी मास को हटाया, वॉल्यूम, जैसे कि स्पेसिफिक वॉल्यूम, स्पेसिफिक वॉल्यूम तो क्या हुआ, इंटेंसिव, है ना, स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या हुआ, इंटेंसिव प्रॉपर्टी। लेकिन अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं तो वो तो क्या थी, वो थी एक्सटेंसिव। Similarly, specific energy, this is also intensive. Clear है? Intensive property. Specific energy को क्या बोलेंगे? Energy per unit mass. So इसकी unit क्या होगी? अगर energy joule में है, joule per kg. Clear है? Okay. Next, बहुत हमने क्या समझ लिया कि थर्मोडायनेमिक्स क्या होती है ना। हमने समझ लिया थर्मोडायनेमिक्स में सिस्टम इन्वॉल्व होता है, सराउंडिंग होती है, सिस्टम वो होता है जिस पे हम स्टडी करते हैं, उसके अलावा जो भी चीज होगी वो क्या होगी, सराउंडिंग होगी, और जो सिस्टम और सराउंडिंग को डिफरेंशिएट करती है, दोनों को सेपरेट करती है, वो बाउंड्री कहलाती है ना। सिस्टम दो तीन टाइप के हमने पढ़ लिए, दैट इज क्लोज सिस्टम, ओपन एंड आइसोलेटेड। ये किसके बेस पे है, हीट और मास के ट्रांसफर के बेस पे, है ना। अब जो चीजें आती हैं वो आगे आती हैं, दैट इज सम कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट प्रोसेस एंड साइकिल। इसको एक एक लेकर के चलेंगे। सबसे पहले समझेंगे कि स्टेट क्या होती है ना, किसी भी चीज की स्टेट क्या होती है ना। जैसे हम समझते हैं जनरल लैंग्वेजेस में हम यूज करते हैं कि मेरी स्टेट क्या है। सपोज करो आप आज बहुत खुश हैं, तो आप किस स्टेट में, आप हैप्पीनेस स्टेट में, है ना। इफ यू आर, आपका एग्जाम अच्छा नहीं गया है ना, तो आप किस में, थोड़ा सैड हो जाएंगे, है ना। तो योर स्टेट विल चेंज, है ना। सो स्टेट चेंज कैसे हुई और पता कैसे चला, किससे पता चला, प्रॉपर्टी से पता चला, है ना। सो स्टेट क्या बताता है, स्टेट बताता है कि व्हाट इज द कंडीशन, व्हाट इज द कंडीशन ऑफ द सिस्टम, है ना। व्हाट इज दैट टाइम, व्हाट इज द कंडीशन ऑफ द सिस्टम, है ना, उसको क्या बोलेंगे, स्टेट बोलते हैं। अच्छा, स्टेट पता कैसे चलती है, हाउ विल वी फाइंड दैट इन विच स्टेट दिस सिस्टम इज। लाइक जैसे मैंने बात की कि एक ग्लास ऑफ वाटर मेरे पास है ना, और ग्लास ऑफ वाटर किस टेम्परेचर पे है, 100 डिग्री सेल्सियस पे, किस पे, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। तो आप क्या बता पाए, दैट इट इज इन बॉइलिंग स्टेट, है ना। तो आप उसकी एक स्टेट फिक्स कर सकते हैं, है ना, कि और करेंगे कैसे, बाय डूइंग, बाय नोइंग सम प्रॉपर्टीज ऑफ द सिस्टम, है ना। एट दिस पॉइंट ऑल द प्रॉपर्टी कैन बी मेजर्ड और कैलकुलेटेड। मतलब कि
स्टेट, जब हम किसी भी स्टेट की बात करते हैं ना, तो उस समय हम उसकी प्रॉपर्टीज, जो भी प्रॉपर्टीज हैं, उसको मेजर कर सकते हैं और कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर मैं इसको अदर वे अराउंड में बोलूं, तो हमें किसी भी सिस्टम की स्टेट को बताने के लिए ये जरूरी है कि हम उस समय उसकी प्रॉपर्टीज को मेजर कर पाएं। अगर हम उसकी प्रॉपर्टीज लाइक टेम्परेचर, प्रेशर, वॉल्यूम, डेंसिटी, एंथैल्पी, है ना, ये सब प्रॉपर्टीज, इंटरनल एनर्जी, उसको मेजर कर पाए, तो उस समय हम उसकी स्टेट को बता सकते हैं। दैट इज द कंडीशन ऑफ द सिस्टम। क्लियर है? और उस गिवन स्टेट पे, अगर कोई भी एक गिवन स्टेट पे उस सिस्टम में जो प्रॉपर्टीज होंगी वो फिक्स होंगी, यानी कि उनकी एक ही वैल्यू होगी। या इसका मतलब ये है, जैसे अभी ये इसी स्टेट में है, तो इस समय हम बोल सकते हैं द टेम्परेचर ऑफ द गैस इनसाइड दिस सिलेंडर चैम्बर इज 20 डिग्री सेल्सियस, है ना। एट दिस स्टेट इट इज 20। ऐसा नहीं कि बस 20 एक सेकेंड के अंदर ये 15 हो गया, है ना। नाउ दी एट दिस स्टेट द टेम्परेचर इज 20 डिग्री, वॉल्यूम इज दिस, मास इज दिस। नाउ एट स्टेट टू द टेम्परेचर इज दिस, वॉल्यूम चेंजेस दिस, मास इज दिस, टेम्परेचर रिमेन सेम। कुछ प्रॉपर्टीज सेम रह सकती हैं, वो अलग चीज है, लेकिन द प्रॉपर्टीज चेंजेस, स्टेट चेंजेस। जैसे ही हम किसी की प्रॉपर्टी चेंज करते हैं, उसकी स्टेट चेंज हो जाती है। नाउ द स्टेट विल चेंज, है ना। जैसे ही सपोज करो वाटर किस पे रखा है, 1 डिग्री सेल्सियस पे रखा है, मैंने उसमें से हीट को एक्सट्रैक्ट किया और इतना किया कि वो 0 डिग्री सेल्सियस पे आ गया, तो उसकी स्टेट चेंज हो गई, है ना। सो जैसे ही उसकी प्रॉपर्टीज चेंज हुई, उसकी स्टेट चेंज हो गई, और एट अ गिवन स्टेट द प्रॉपर्टी विल रिमेन सेम, फिक्स्ड, है ना, उस समय सेम रहेगी। इफ द वैल्यू ऑफ इवन वन प्रॉपर्टी चेंजेस द स्टेट विल चेंज, है ना। यही हमने पढ़ा। सो स्टेट मीन्स कि कंडीशन क्या है ना। जैसे ही वन स्टेट से दूसरी स्टेट पे वो जाता है ना, जैसे ही हम किसी भी प्रॉपर्टी में चेंज करते हैं, तो उसकी स्टेट चेंज हो जाती है। तो इस चीज को क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं प्रोसेस। व्हेन देयर इज अ चेंज ऑफ प्रॉपर्टी ऑफ अ सिस्टम, द सिस्टम विल चेंजेस इट्स स्टेट, है ना। जैसे ही प्रॉपर्टी में कोई चेंज आया, सिस्टम ने अपनी स्टेट को चेंज किया, यानी कि उसने एक प्रोसेस एग्जीक्यूट किया। ठीक है, इसको पढ़े, एनी चेंज दैट अ सिस्टम अंडरगो फ्रॉम वन इक्विलिब्रियम स्टेट टू अनदर स्टेट इज कॉल्ड प्रोसेस। इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होगा, वो आगे हम समझेंगे। अभी के लिए आप इसको समझें कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में चेंज आना कहलाता है प्रोसेस। क्लियर है? आप यहाँ पे आप डायग्राम में देखें क्या है, ये पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है, इसमें गैसेस थी, उस गैस को वो एक स्टेट वन पे थी, उस समय वॉल्यूम वी वन था, प्रेशर पी वन था। ठीक है, प्रेशर क्या था यहाँ पे, पी वन था। जैसे ही मैंने प्रेशर को बढ़ाया, है ना, यानी कि कंप्रेशन किया इसका, इसको प्रेस किया, तो स्टेट कहां पे आ गई, वॉल्यूम आ गया वी टू, एंड प्रेशर रीचेस टू पी टू। भाई प्रेस किया तो कंप्रेस हुआ होगा, वॉल्यूम डिक्रीज हुआ होगा, तो स्टेट ये। सो यहाँ पे स्टेट चेंज हुआ, तो ये जो हुआ स्टेट वन से उसका स्टेट टू में आ जाना, ये क्या कहलाता है, प्रोसेस। यानी कि उसने एक प्रोसेस एग्जीक्यूट किया फ्रॉम वन टू टू। क्लियर, इसको क्या कहेंगे, प्रोसेस। और जिस इस प्रोसेस को एग्जीक्यूट करते हुए वो जिस पाथ को फॉलो करता है, जिस अलग अलग स्टेट को फॉलो करता है, क्योंकि देखिए यहां पे इसके बीच में अलग अलग स्टेट आ सकती है ना। सो इन स्टेट्स को अगर मैं मिला दूं, सब पॉइंट्स को मैं मिला दूं, तो एक पाथ मेरे को मिलेगा। इसको थर्मोडायनेमिक्स में हम पाथ के नाम से जानते हैं। ठीक है, द सीरीज ऑफ स्टेट थ्रू विच अ सिस्टम पासेस ड्यूरिंग अ प्रोसेस इज कॉल्ड पाथ ऑफ दैट प्रोसेस, है ना। ये एक से दो पे जो प्रोसेस हुआ, उसके बीच का जो भी सीरीज ऑफ स्टेट थी, अगर उनको मिला दिया जाए तो वो क्या कहलाता है, पाथ कहलाता है। क्लियर है? ओके, नाउ देयर इज वन मोर टर्म विच इज साइकिल, वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। साइकिल क्या होता है, अच्छा आपकी साइकिल से ही आप समझते हैं, है ना। साइकिल गोल विच कम्स बैक, है ना, जो हमेशा जहां से शुरू हुआ
वापस वहीं पर आ जाए, आइडेंटिकली वहीं स्टेट पे आ जाए, उसको क्या कहते हैं, साइकिल कहते हैं। जैसे आप घर से घूमे, पूरा दिन बाहर घूमते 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 वापस घर पे आ गए, तो आपने पूरे दिन में एक साइकिल एग्जीक्यूट की, और डिफरेंट पाथ से आप घूमे, आपने डिफरेंट प्रोसेसेस एग्जीक्यूट किए। क्लियर है, यस और नो? सो साइकिल क्या कहलाएगी? बहुत साधारण भाषा में आप इसको समझिएगा, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस वर्ड इन अ वेरी सिंपल लैंग्वेज, दैट सिस्टम इज व्हाट, द साइकिल इज व्हाट व्हेन सिस्टम एग्जीक्यूटेड डिफरेंट प्रोसेसेस इन सच अ वे दैट इट रिगेन्स और इट कम्स बैक टू इट्स इनिशियल स्टेट। इनिशियल स्टेट इट इज नोन एज साइकिल। क्लियर है? या फिर इसको जैसे हम बोलते हैं दैट फॉर अ साइकिल द इनिशियल एंड द फाइनल स्टेट्स आर आइडेंटिकल, बोथ आर सेम फॉर अ साइकिल। क्लियर है? सो स्टेट, प्रोसेस, साइकिल, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर थर्मोडायनेमिक पॉइंट ऑफ व्यू। स्टेट इज व्हाट? इट इज द कंडीशन जहां पर हम प्रॉपर्टीज को कैलकुलेट करके, मेजर करके बता सकते हैं। उस समय उस प्रॉपर्टीज से हमने उसकी कंडीशंस को बताया। नाउ इफ देयर इज एनी चेंज इन द प्रॉपर्टी ऑफ द सिस्टम, है ना, प्रॉपर्टी में कुछ भी चेंज किया, किसी भी प्रॉपर्टी में चेंज किया, तो वो क्या करेगा, एक प्रोसेस एग्जीक्यूट करेगा। उस प्रोसेस को जिस पाथ से, जिस सीरीज से ऑफ डिफरेंट स्टेट से गुजरेगा, इट पासेस फ्रॉम डिफरेंट सीरीज ऑफ स्टेट, दैट इज नोन एज पाथ। ओके, नाउ the system when undergoes with different processes in such a way that it regains its initial state, then it is termed as cycle. Clear hai? Now hum baat karte hain equilibrium pe. Dekhiye, thermodynamics means equilibrium. Okay, thermodynamics is applicable, or you can use thermodynamic concept only and only when your system is in equilibrium. इक्विलिब्रियम को हम जनरली लेमन लैंग्वेज में भी बहुत यूज करते हैं ना, जब हम कहते हैं इट इज इन इक्विलिब्रियम, दैट इज मीन दैट देयर इज, इफ यू वांट टू डू एनी चेंज यू नीड टू हैव सम पोटेंशियल, है ना, देयर शुड बी अ सम पोटेंशियल। जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी अगर आपको किसी भी वायर में इलेक्ट्रिसिटी इसमें ट्रांसफर करनी है ना, इलेक्ट्रिसिटी अगर यहाँ पे करंट फ्लो करे, इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करे, तो क्या होना चाहिए, पोटेंशियल डिफरेंस होना चाहिए, देयर मस्ट बी अ पोटेंशियल डिफरेंस, वोल्टेज डिफरेंस होना चाहिए, तभी हो पाएगा, है ना। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूँ, पोटेंशियल डिफरेंस होना चाहिए, सिमिलरली अगर मुझे पानी को, है ना, इस पाइप के अंदर वाटर को फ्लो कराना है, आई नो वेरी वेल देयर मस्ट बी डिफरेंस ऑफ प्रेशर between these two point, pressure at 2 has to be less than pressure at 1, tabhi ye pani yahan se yahan par jayega. So ye different, ye jo potential hai na, ye jo driving force hai, ye har cheez mein alag hai. Jaise heat ko transfer karne ke liye aapko driving force ki kya zarurat hai, temperature difference, hai na, there must be a temperature difference to फ्लो हीट, है ना, हीट के ट्रांसफर के लिए टेम्परेचर डिफरेंस होना जरूरी है, अदरवाइज हीट विल नॉट ट्रांसफर फ्रॉम पॉइंट वन टू पॉइंट टू, है ना। सो इक्विलिब्रियम मतलब क्या हुआ, जब ये पोटेंशियल, व्हेन दिस पोटेंशियल सीजेस टू एंड, है ना, व्हेन दिस पोटेंशियल कम्स टू एंड, देन ओनली वी कैन से आर सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम। अंडरस्टैंड, आर सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम। इन एन इक्विलिब्रियम स्टेट there are no unbalanced potential hai na, or driving force within the system, then only system is known as equilibrium. And thermodynamics, bahut dhyan se is cheez ko samajhna, thermodynamics jo hai wo wahi pe applicable hai jab hamara system equilibrium mein pahunch jata hai. क्लियर है? अच्छा, इसको इस तरीके भी सब समझ सकते हैं, ये ग्लास ऑफ वाटर है जिसमें पानी रखा है, तो इसमें मैं अगर टेम्परेचर मेजर कर पा रहा हूं, है ना, टेम्परेचर मेजर कर पा रहा हूं, तो उस टाइम पे ये जो टेम्परेचर मेजर कर पा रहा हूं, उस टाइम पे इस वाटर के हर पार्टिकल में और इस वाटर में हर पोजिशन पे टेम्परेचर सेम ही होगा, तभी मैं कर पा रहा हूँ।
अदरवाइज यहां पर टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर यहां पर अलग अलग होने की वजह से हीट अंदर ही एक दूसरे के पार्टिकल्स को ट्रांसफर होगी. ओके, सो इक्विलिब्रियम इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द पॉइंट ऑफ थर्मोडायनामिक्स. ओके, नाउ इक्विलिब्रियम इज बेसिकली इन थर्मोडायनामिक्स इक्विलिब्रियम इज डिवाइडेड इनटू फोर पार्ट्स. ओके, वील अंडरस्टैंड वन बाय वन. ओके, बेस्ड ऑन दी पोटेंशियल, क्या पोटेंशियल डिफरेंस है जो कि जीरो हो जाए, जो कि खत्म हो जाए, उसके बाद वो इक्विलिब्रियम में आएगा. उसके बेस पे हमने इसको नाम दिया. इक्विलिब्रियम का मतलब तो वही है ना, पोटेंशियल जीरो होना चाहिए, ड्राइविंग फोर्स जीरो होना चाहिए. कौन सा ड्राइविंग फोर्स है उसके बेस पे हमने इक्विलिब्रियम को डिसाइड किया. लाइक इन मैकेनिकल, है ना, मैकेनिकल इक्विलिब्रियम. मैकेनिकल इक्विलिब्रियम मतलब क्या हुआ, दैट दी मैकेनिकल इक्विलिब्रियम, अगर मैकेनिकल है तो फोर्स होगा, है ना, फोर्स. और अगर मैं फ्लूड में बात करूं, फ्लूड में हम जनरली फोर्स को ना लेकर के प्रेशर की बात करते हैं, है ना. सो मैकेनिकल इक्विलिब्रियम इज रिलेटेड टू प्रेशर. अ सिस्टम इन अ मैकेनिकल इक्विलिब्रियम इफ देयर इज नो चेंज इन प्रेशर एट एनी पॉइंट ऑफ द सिस्टम, अगर सिस्टम के अंदर किसी भी पॉइंट पे अगर प्रेशर चेंज, प्रेशर डिफरेंट नहीं है, देन इट इज नोन एज दैट दिस सिस्टम इज इन मैकेनिकल इक्विलिब्रियम. जैसे ये एक मैंने एग्जांपल लिया रस्सा खींच का, है ना. इसमें ये रस्से, ये जब दोनों दोनों साइड से फोर्सेस बराबर होंगे तो इसका मोशन नहीं होगा, है ना. यानी कि ये क्या है इस समय इक्विलिब्रियम में, कि यहां पे जो फोर्स है वो इस फोर्स के बराबर. सिमिलरली ये वाटर ऑफ बॉटल है ना, ये इस बॉटल में पानी है. नाउ इन दिस बॉटल ऑफ वाटर द प्रेशर इन साइड द बॉटल व्हेन दिस बॉटल इज क्लोज एट द टॉप विल बी सेम थ्रू आउट द बॉटल. यस और नो, क्लियर है. सो मैकेनिकली इक्विलिब्रियम मतलब व्हेन द प्रेशर, देयर इज नो चेंज ऑफ प्रेशर विद इन द सिस्टम, देन इट इज टर्म्ड एज मैकेनिकल इक्विलिब्रियम. सो नेक्स्ट इज केमिकल इक्विलिब्रियम. व्हाट इज केमिकल, सिमिलरली सिमिलर, है ना. जैसे अभी मैकेनिकल को समझा, अगर इक्विलिब्रियम मतलब पोटेंशियल डिफरेंस जीरो होना चाहिए, कौन सा केमिकल, यानी कि इफ विद इन द सिस्टम देर इज नो केमिकल रिएक्शन फर्दर ऑन, है ना. आगे अभी कोई अब केमिकल रिएक्शन नहीं बची और सिस्टम ऐसा है, तो उस टाइम पे हम क्या कहेंगे कि हमारा सिस्टम केमिकली इक्विलिब्रियम में है. और जब वो केमिकल इक्विलिब्रियम में आ जाएगा तभी हम थर्मोडायनामिक्स के लॉ को उस पे अप्लाई कर पाएंगे, उसका एनालिसिस कर पाएंगे. क्लियर है. अगेन स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं. केमिकल इक्विलिब्रियम इफ इट्स केमिकल कॉम्पोजिशन डज नॉट चेंज विद इन विद द टाइम, दैट इज नो केमिकल रिएक्शन अकर विद इन द सिस्टम, सच सिस्टम इज विल बी इन अ केमिकल इक्विलिब्रियम स्टेट. क्लियर है. नेक्स्ट इज थर्मल इक्विलिब्रियम. थर्मल इक्विलिब्रियम भी वही है ना, थर्मल मतलब टेम्परेचर, हीट, है ना. सो अ सिस्टम इज सेट टू बी इन थर्मल इक्विलिब्रियम व्हेन द टेम्परेचर थ्रू आउट द सिस्टम विल रिमेन सेम, देन द सिस्टम इज सेट टू बी अ थर्मल इक्विलिब्रियम, है ना. जैसे ग्लास बोतल ऑफ वाटर है ना, इस बोतल में वाटर है और इस वाटर का जो टेम्परेचर है, हर मॉलिक्यूल का जो टेम्परेचर है वो 25 डिग्री सेल्सियस पहुंच चुका है. कैसे पहुंचा, कब पहुंचा, दैट डजंट मैटर फॉर अस. फॉर थर्मोडायनेमिक्स इट इज नॉट आर कंसर्न. व्हाट कंसर्न इज आर, दैट इट हैज टू बी इन थर्मल इक्विलिब्रियम इफ वी वॉन्ट टू अप्लाई थर्मोडायनेमिक्स लॉज ऑन दिस एंड वी वॉन्ट टू एनालाइज दिस बॉटल ऑन द बेसिस ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. ओके, सो वाटर कम्स टू बी इन थर्मल इक्विलिब्रियम व्हेन देर इज नो पोटेंशियल ऑफ टेम्परेचर इन साइड द बॉटल, है ना. जैसे ही पोटेंशियल नहीं होगा तो हीट का ट्रांसफर भी जीरो हो जाएगा. यस और नो, हीट ट्रांसफर कैसे हो पाएगी, नहीं हो पाएगी. सो दैट टाइम इट इज नोन एज थर्मल इक्विलिब्रियम. नेक्स्ट इज फेस इक्विलिब्रियम. व्हाट इज फेस इक्विलिब्रियम, अगेन व्हेन देर इज अ सिस्टम विच इज इन टू स्टेट, है ना. सपोज करो एक सिस्टम है जिसमें वाटर भी है और वाटर वेपर भी है.
अगर वो इक्विलिब्रियम स्टेट में है, फेस इक्विलिब्रियम में है, तो वो क्या होगा कि जो वाटर है उसका मास और जो वाटर वेपर है उसका मास, नाउ देर इज नो चेंज इन द मास ऑफ वाटर वेपर एंड द वाटर कंटेंट, यानी कि वो फेस इक्विलिब्रियम में तभी कहलाएगा जब उसके वाटर कंटेंट में और वाटर वेपर में कोई मास में चेंज नहीं आए, तभी हम उसको कहेंगे दैट दिस सिस्टम इज इन फेस इक्विलिब्रियम। क्लियर है? व्हेन द मास ऑफ ईच फेस रीचेस टू इक्विलिब्रियम लेवल दी एंड सेज देर इज सेट टू बी अ फेस इक्विलिब्रियम, इट इज सेट टू बी अन फेस इक्विलिब्रियम। क्लियर है? सो इक्विलिब्रियम को समझे अच्छे से, है ना। थर्मोडायनेमिक के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारा सिस्टम में अगर हमें एनालिसिस करना है तो थर्मोडायनेमिकली इक्विलिब्रियम में वो होना चाहिए, है ना। और एक और चीज इसमें समझिएगा दैट दिस इक्विलिब्रियम इन टर्म्स ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, इफ अ सिस्टम इज इन थर्मल इक्विलिब्रियम, ऑल्सो इन केमिकल इक्विलिब्रियम, ऑल्सो इन फेस इक्विलिब्रियम एंड मैकेनिकल इक्विलिब्रियम, अगर वो चारों इक्विलिब्रियम स्टेट में है तो वो क्या कहलाएगा? थर्मोडायनेमिकली इक्विलिब्रियम कहलाता है। ठीक है? दैट इज नोन एज थर्मोडायनेमिकली इक्विलिब्रियम। ओके, नाउ द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस लेक्चर इज दैट स्टेट पोस्टुलेट। ओके, व्हाट इज स्टेट पोस्टुलेट? ओके, इसको बहुत ध्यान से समझिएगा। देखो, सिंपल साधारण भाषा में अगर हम इसको समझे, सिंपल लैंग्वेज में अगर हम इसको समझे, अगर मुझे किसी भी पॉइंट को, देखो ये कोई ग्राफ है ना, ये कोई ग्राफ है जिसपे वाई एक्सिस है और एक्स एक्सिस है, अगर मुझे यहाँ पे एक पॉइंट को लोकेट करना है तो मुझे क्या चाहिए होगा? एक तो एक्स वन चाहिए होगा, एक वाई वन की वैल्यू चाहिए होगी, है ना। तो मुझे इस पॉइंट को लोकेट करने के लिए दो कोऑर्डिनेट की जरूरत पड़ेगी, दैट इज एक्स वन एंड वाई वन, यस और नो? तभी मैं इस पॉइंट को फिक्स कर पाऊंगा, यस और नो? सो जो अगर मुझे इस पॉइंट को फिक्स करना है तो मुझे मिनिमम टू कोऑर्डिनेट्स की वैल्यू चाहिए, यस, है ना। इसी तरह से अगर मुझे अपने सिस्टम की स्टेट को, अगर मुझे अपनी सिस्टम की स्टेट को, सॉरी, अगर मुझे अपने सिस्टम की स्टेट को फिक्स करना है, स्टेट को फिक्स करना मतलब मुझे ये बताना है कि उसकी प्रॉपर्टीज एट दैट पॉइंट एट दैट कंडीशन क्या है ना। तो मुझे कुछ प्रॉपर्टीज की जरूरत पड़ती है, कुछ मिनिमम प्रॉपर्टीज होती हैं जिनका अगर मुझे पता चल जाए तो मैं अपने सिस्टम की स्टेट को बता सकता हूं, मुझे सारी प्रॉपर्टीज को जानने की जरूरत नहीं है ना। वो मिनिमम प्रॉपर्टीज जो मुझे जरूरत है अपने स्टेट सिस्टम की स्टेट को फिक्स करने के लिए, वही क्या बताता है? स्टेट पोस्टुलेट बताता है। द स्टेट पोस्टुलेट विल टेल यू हाउ मिनिम व्हाट मिनिमम क्वांटिटी व्हाट मिनिमम नंबर ऑफ प्रॉपर्टीज रिक्वायर टू फिक्स द स्टेट ऑफ द सिस्टम। ठीक है, इसमें दो इंपॉर्टेंट वर्ड और आते हैं, ठीक है, इस लाइन को पढ़ते हैं, द स्टेट ऑफ अ सिंपल कंप्रेसिबल सिस्टम। अच्छा, इस सिंपल कंप्रेसिबल का मतलब अभी छोड़ दो, मैं अभी समझाता हूँ। दिस स्टेट ऑफ अ सिंपल कंप्रेसिबल सिस्टम इज कंप्लीटली स्पेसिफाइड बाय टू इंडिपेंडेंट इंटेंसिव प्रॉपर्टीज। ओके, इंडिपेंडेंट मतलब वो दोनों प्रॉपर्टी यानी कि एक्स वन एंड वाई वन दोनों एक दूसरे के डिपेंडेंट नहीं होने चाहिए। ठीक है, वो दोनों प्रॉपर्टी एक दूसरे के डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, और वो दोनों प्रॉपर्टी कैसी होनी चाहिए? इंटेंसिव प्रॉपर्टी होनी चाहिए। अगर आपके पास ऐसी दो प्रॉपर्टीज, ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो कि इंडिपेंडेंट हैं और इंटेंसिव भी हैं, देन यू कैन फिक्स द स्टेट ऑफ द सिस्टम, दिस इज नोन एज स्टेट पोस्टुलेट। क्लियर? The number of property required to fix the state of the system is given by state postulate. And state postulate said that for a simple compressible system, you need to know at least two independent intensive properties to fix the state of the system. अच्छा, simple compressible का मतलब क्या है?
सिंपल कंप्रेसिबल सिस्टम से हमारा मतलब ये है कि आपका सिस्टम ऐसा हो, जैसे सपोज यहाँ पे एक सिस्टम ऐसा है जिसमें आपकी कोई भी अदर फोर्सेस लाइक इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड का इफेक्ट, या इसी के तरीके से कोई भी लाइक न्यूक्लियर इफेक्ट है ना, या न्यूक्लियर प्रॉपर्टीज से रिलेटेड, ये सब इफेक्ट ना नहीं होने चाहिए। अगर ये इफेक्ट होंगे है ना, ये इफेक्ट होंगे तो हमें एक और प्रॉपर्टी की जरूरत पड़ेगी जो इनके बारे में बताएगी और हमें हेल्प करेगी स्टेट को फिक्स करने, ठीक है। सो आपके लेवल तक आपको सिर्फ इतना समझना है, फॉर फर्स्ट ईयर यू नीड टू अंडरस्टैंड फॉर अ सिस्टम वी नीड एटलीस्ट टू इंडिपेंडेंट इंटेंसिव प्रॉपर्टी टू फिक्स द स्टेट ऑफ द सिस्टम, क्लियर है, ओके। सो अच्छा, ये स्टेट को फिक्स करने का कॉन्सेप्ट क्यों इंपॉर्टेंट है ना, क्यों इंपॉर्टेंट है कि हम के उसकी स्टेट को फिक्स करें। अगर हम उसकी स्टेट को फिक्स नहीं करेंगे तो हम उसमें क्या चेंजेस लाना चाहते हैं, हम वाटर को बॉइल करना चाहते हैं, वी नीड टू फर्स्ट नो एट व्हाट स्टेट द वाटर इनिशियली इज, है ना, इनिशियली वो किस स्टेट पे है ये जानना बहुत जरूरी है। और वो कैसे पता चलेगा, उसकी प्रॉपर्टीज से पता चलेगा, है ना, और उसकी प्रॉपर्टीज में कितना चेंज करें कि वो हमारी डिजायर स्टेट तक पहुंच जाए, ये कौन बताएगा, थर्मोडायनेमिक्स बताएगा, क्लियर है, ओके। So for today's lecture, this is the last topic. Okay, next we will meet again. हम दोबारा से मिलेंगे in which we will discussing the further concept of thermodynamics. Thank you for the listening. And if you like this lecture, please like and share this video. Thank you.